जब आप आस्कल्टेटरी मेथड का इस्तेमाल करते हैं तो मरीज की ब्रेकियल आर्टरी पर स्टेथोस्कोप रखकर टर्ब्यूलेंट ब्लड फ्लो की आवाज़ सुनते हैं। इसे एक रशियन सर्जन निकोलाई कोरोटाकॉफ के जिसने 1905 में इसे बयान किया था के नाम पर कोरोटाकॉफ साउंड्स कहते हैं। यह आवाज़ 5 फेजेस पर मुश्तमिल होती है। पहला, कमज़ोर रिपीटेटिव साफ टैपिंग आवाज़ जो कि आहिस्ता आहिस्ता शदीद होती जाती है, जो कि कम अज़ कम 2 कंसेक्यूटिव बीट्स में बदल जाती है, जो कि सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर होता है, जो कि ब्लड फ्लो की रिस्टोरेशन से मुताबिकत रखती है, जो कि पल्पेबल पल्स की प्रेजेंस से कंफर्म होती है। दूसरा, इसके बाद एक हल्की आवाज़ आती है कि जो सिक्विशिंग क्वालिटी की होती है। कुछ अफराद में आवाज़ें मुकम्मल तौर पर गायब भी हो जाती हैं। तीसरा, तेज़ आवाज़ की वापसी जो कि क्रिस्पर होती है, जो कि पहले फेज़ वाली आवाज़ की तरह या उससे भी शदीद होती है। चौथा, एक अलग आवाज़ की मफलिंग कि जो आहिस्ता चलने वाली हवा की तरह होती है। पाँचवां, वो वक्त कि जब तमाम साउंड्स डायस्टोलिक प्रेशर में मुकम्मल तौर पर गायब हो जाती हैं। इस बात को याद रखें कि फेज़ 4 में आने वाली आवाज़ें कुछ मरीज़ों में आखिर तक आती रहती हैं, हत्ता कि 0 mmHg प्रेशर। इस सूरत में फेज़ 4 को ही डायस्टोलिक प्रेशर माना जाता है।